अस्सलाम वालेकुम। तो ये आपके सामने गार्लिक चिकन सूप है जिसे हमारी बेटी ने बनाया है। तो हमने सोचा आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर कर दी जाए। तो प्रेशर कुकर में थोड़ा सा बटर डालेंगे और गार्लिक सूप है चिकन के साथ, तो खूब सारा गार्लिक ऐड किया जाएगा। चॉप करके गार्लिक ऐड कर दीजिए, थोड़ा सा कलर चेंज होने दीजिए और एक रफली चॉप मीडियम साइज की अनियन ऐड कर दीजिए। इस वक्त वेदर बहुत ख़राब चल रहा है, हर घर में कोल्ड कफ हो रहा है, तो आप ये सूप बनाइए। इम्यूनिटी बूस्टर है और कोविड से आपको बचाएगा। फिर हमने वॉश किया हुआ चिकन इसमें ऐड कर दिया है। साथ में हमने थोड़ी सी लाल मसूर की दाल, धुली मसूर जो होती है, उसे ऐड किया है। फिर इसे बहुत अच्छे से भूनना है, इतने अच्छे से कि चिकन का कलर चेंज हो जाए और उस पर गोल्डन कलर आ जाए। फ्लेम स्लो करके बहुत अच्छे से इसको भून दीजिए। देखिए इसका कलर बहुत अच्छे से चेंज हो गया और ये बहुत अच्छे से भुन गया है। अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड करिए, सॉल्ट थोड़ा कम रखिएगा। और फिर इस बड़े मग से या कप से हमने 2.5 कप पानी ऐड किया है। इसके बाद इसे प्रेशर कुक करना है, एक बार तेज़ फ्लेम पे, फिर उसके बाद फ्लेम स्लो करके 15 से 20 मिनट तक इसे कुक होने दीजिए। चलिए अब इसे चेक कर लेते हैं। चिकन बिल्कुल टेंडर हो गया है और सब चीज़ें एक साथ मिक्स हो गई हैं। अभी हमने इसमें से चिकन के जो पीस हैं उसे निकाल लेना है। तो आप सारी चिकन के पीसेस को निकाल लीजिए और प्याज और जो आपको गार्लिक नज़र आ रही है उसे मत निकालिएगा, उसे उसी में रहने दीजिएगा और एक मैशर या स्पून से अच्छे से मिला दीजिएगा। ये देखिए ये बचा हुआ है, इसको नहीं हटाना है। इसे इस तरह से आप कर लीजिए और एक स्पून से अच्छे से प्रेस कर करके इसे सारा इसको इसमें मिला दीजिए। तो ये सूप, चिकन सूप बेटी बना रही थी। उन दोनों को कोल्ड कफ हो रहा है, पर वॉइस ओवर करने में उसे दिक्कत हो रही थी, तो हमने कहा हम कर देते हैं वॉइस ओवर। फिर इसे पकने के लिए रख दीजिए। 5 से 10 मिनट इसे अच्छे से फिर से पक जाने दीजिए। मीडियम टू हाई फ्लेम रखिएगा, चलाते रहिएगा। अब ब्लैक पेपर ऐड कर दीजिए, इसमें थोड़ा सा सोया सॉस ऐड कर दीजिए, रेड चिली सॉस, थोड़ा सा विनेगर। ये आपके ऊपर है, अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो रेड चिली सॉस स्किप कर दीजिए। एक बार आप इसे बनाइए, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा। ये एक होम रेमेडी है। देखिए कितना अच्छे से बॉईल हो रहा है। अब इसमें हमने 1 चम्मच भर के कॉर्नफ्लोर ऐड किया है। पानी में इसे पेस्ट बना लीजिए और इसे स्लो फ्लेम पर डालते हुए अच्छे से हिला दीजिए। लम्स नहीं आने चाहिए, फ्लेम स्लो रखिएगा। इसको डालने के बाद थोड़ी देर इसे फिर पक जाने दीजिए। इधर एक पैन में हमने थोड़ा सा बटर ऐड किया और जितना चिकन का पीस था उसे हमने श्रेड कर लिया है। अब इसे इसमें डाल के अच्छे से फ्राई कर लेना है। साथ में थोड़े से कैप्सिकम ऐड कर दिए हैं हमने। फ्लेम हाई रखिएगा, थोड़ा सा सॉल्ट भी ऐड कर दीजिए। तो चिकन, अक्सर हम जो चिकन सूप बनाते हैं तो जो चिकन के पीस यूज़ नहीं होते हैं, विद बोन वाले जो होते हैं, उन्हें हम बचा लेते हैं, उसी से बना देते हैं। हाफ लेमन इसमें स्क्वीज़ कर दिया है।
इधर सूप पक गया है, इसमें अब हम इसे ऐड कर देंगे, यानी कैप्सिकम और जो श्रेड किया हुआ चिकन था। अच्छे से फ्राई करिएगा, जितना अच्छा फ्राई होगा उतनी अच्छी इसका टेस्ट होगा। तो ये देखिए हमारा ये मज़ेदार सा चिकन सूप तैयार है। गार्लिक चिकन सूप। गार्लिक गरम होता है तो आप इसे यूज़ करिए चिकन के साथ, सूप के साथ। इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा। आप इस सूप को बनाइए और कमेंट्स में आप ज़रूर बताइए कि आपने बनाया और आपको ये कैसा लगा। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। दुआओं में याद रखिएगा और हाँ, प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।